एसिफाइल सिरप। एसिफाइल सिरप अमूमन खांसी के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाती है, ख़ास तौर पर बलगम वाली खांसी के लिए। इसमें शामिल अज़ा अमूमन बलगम को पतला करने और उसे निकालने में मदद देते हैं। बलगम की कमी। ये सिरप बलगम को कम करने और सांस लेने में आसानी पैदा करने में मदद करती है। गले की खराश में आराम। ये गले की सोजश और ख़ारिश को भी कम करती है।